नमस्कार बालक, वेलकम टू आईएनटी गेम्स एंड प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा एंड बेल आइकन जरूर से प्रेस करिएगा। चलो अब शुरू होता है हम लोगों का गेम। ये आ गया अपना ट्रेन। चलो भाई कहाँ जा रहा है? रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा भाई, आगे चल गया। कहाँ जा रहा भाई? रुक जा रुक जा। चलो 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 टिकट बाय कर चुके हैं। और अच्छा कोच देखो, C3 टायर का टिकट हम लोगों का। ये आगे बस सीट देख लो भाई, मैडम जी जगह दे दो। लैपटॉप न्यूज़ पेपर पढ़ना है भाई। चलो न्यूज़ पेपर उठाओ पढ़ने के लिए। चलो भाई कहाँ न्यूज़ पेपर? मिल गया। चलो भाई न्यूज़ पेपर पढ़ लेते हैं। ट्रेन चालू कब होगी भाई? चालू हो जा। होने वाली हम घंटे ट्रेन शुरू। चलो भाई होगा मैडम जी। अरे चलेगी मैडम गुस्सा होते तो हमारी ट्रेन भी चल पड़ी। चलो भाई और मैडम जी आकर सो गई, कोई दिक्कत नहीं। हम लोग भाई चलो क्या कह जाए, न्यूज़ पेपर पढ़ते हैं। चलो भाई क्या नज़ारा, न्यूज़ पेपर और चाय पी लेते हैं। तेरी अच्छा खासा पैसा लग गया यार, इसको भी भूख बहुत लगता है यार। भाई चलो घूम के आते हैं आगे से। अरे अरे मैडम जी फिर आ रही है। चलो गेट तरफ, चलो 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 गेट तरफ। चलो भाई नज़ारा देखा जाए। वाह देख लो भाई देख लो। अब ये कौन सा प्लेटफॉर्म आ गया भाई? आ गया। चलो हमारा स्टेशन आ ही गया और यहाँ पानी भी गिर रहा है। तेरी चलो उतारो भाई। अब हम लोग यहाँ से दूसरी तरफ चलते हैं। चलो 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 भाई। अब किस साइड चलना है? फिर से ट्रेन अंदर, फिर से ट्रेन अंदर। चलो ना ये ट्रेन से तो अभी है। चलो स्टेशन पर था चक्कर मारा जाए। फिर से ट्रेन में जाएगा। फिर से ट्रेन अंदर आ गया। लगता है ये स्टेशन नहीं है। चलो ट्रेन चालू हो गया कि ट्रेन चालू हो गया। हाँ चालू हो गया हम लोगों का ट्रेन। चलो नेक्स्ट स्टेशन। चलो भाई चलो चलो। ये कौन सा स्टेशन था? नेक्स्ट पे ट्रेन चलेगा भाई। वो तेरी बच गया। चलो चलो भाई वॉशरूम। हल्का हो गया। चलो अब यहाँ से चलते हैं। कितना देर वॉशरूम लगेगा? चलो और तेरी गेट पे आ जा। अब कहाँ जाएगा? ये शायद अपना स्टेशन है। नहीं अभी दूर है। मुंबई फिलहाल हम लोग को मुंबई जाना है। मुंबई 105 90 61 53 47। ये ट्रेन बहुत अच्छा स्पीड चला रहा था। 36 लग रहा आ गए हम लोग मुंबई। चलो अभी हम मुंबई में उतरा जाए। रिचर्ड मुंबई। चलो भाई मुंबई आ गए।
अब किधर जाना है? चलो चलो मेरा मुंबई। चलो यार वॉशरूम कहाँ दिख रहा है? अब मुंबई में नहीं उतरेगा क्या? अब कहाँ जाएगा यार? मुंबई में उतरे। चल चलो अब लग रहा है मुंबई में भी नहीं। चलो चल चल चल। और कहाँ जाएगा यार? सीट पे चल कर बैठ ले। चलो गेट पे ही ठीक सही है। गेट क्लोज हो चुका है। अब आगे कोच में जाएगा। सीट में बैठ जा। ट्रेन चल चुका है मुंबई से भी। अब आने वाला है पूना। ओह माय गॉड। चलो पूना बहुत दूर है। खाना ऑर्डर किया जाए। जूस पी लो। जूस के साथ खाना कितना खा रहे यार। अभी हम लोग ट्रेन को तीसरा स्टेशन पार कर, तीसरा नहीं शायद दूसरा स्टेशन पार कर रहे हैं। अब यहाँ से इसको लग रहा भूख लग गया। अब कहाँ जाएगा यार? और तेरी ट्रेन भी अच्छी खासी स्पीड पे है। चलो अब भाई सीट पर तू चल बैठने। ये कौन सा स्टेशन है? शायद पूना आ गया। चलो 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 रुक जा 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 भाई कूद भी नहीं सकते। चलो आ गया पूना। पूना का उतर गया। बैंगलोर छत्रपति शिवाजी टर्मिनस मुंबई उद्यान एक्सप्रेस प्लेटफॉर्म नंबर 3 थोड़ी ही देर में आ रही है। कहाँ जाएगा भाई? चलो सीट पर से घूम के आते। बैंगलोर छत्रपति शिवाजी टर्मिनस मुंबई उद्यान एक्सप्रेस प्लॅटफॉर्म क्रमांक 3 थोड्याच वेळात येत आहे. यू काइंड अटेंशन प्लीज. ट्रेन नंबर 653 अप बैंगलोर छत्रपति शिवाजी टर्मिनस मुंबई उद्यान एक्सप्रेस कमिंग फ्रॉम बैंगलोर. चलो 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 थिएटर के अंदर का इस वक्त हम लोग भाई अपना सीट भूल गया। चलो ट्रेन चल पड़ी पूना से भी। ये सुबह हुआ पैसा लग गया भाई अच्छा खासा। कहाँ जा रहा है? सोलापुर। वो तेरी चलो भाई इसी के साथ हमारा वीडियो था। सहमत एंड थैंक यू।